हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप सब। चलो आज हम बात करते हैं द थ्रॉटल बॉडी क्या है। तो हम जानते हैं कि गाड़ी की थ्रॉटल बॉडी में ज़्यादा कार्बन आ जाए तो गाड़ी में क्या क्या प्रॉब्लम क्रिएट होते हैं, और गाड़ी का इंजन ऑन या एसी ऑन करने पर इंजन का वाइब्रेशन करना और गाड़ी का बार बार बंद हो जाना, इसका रीज़न भी थ्रॉटल बॉडी में कार्बन की वजह से ही आता है। तो आइए हम जानते हैं थ्रॉटल बॉडी के बारे में। पहले हम थ्रॉटल बॉडी की बात करते हैं। थ्रॉटल बॉडी का काम इंजन में जाने वाली एयर को कंट्रोल करना है, जिसकी मदद से हम एक्सीलेटर को स्लो या फास्ट कर सकते हैं। और अगर थ्रॉटल बॉडी में कार्बन ज़्यादा जम जाएगा तो एयर का फ्लो डिस्टर्ब हो जाएगा, और कुछ केसों में जो आइडियल का रास्ता है वो बंद हो जाता है, जैसा कि कार्बन की वजह से इंजन में एयर रुक रुक कर या चिपक चिपक कर जाती है, जिसकी वजह से इनटेक में लगा मेफ सेंसर यानी मैनिफोल्ड में लगा प्रेशर सेंसर, जो कि ईसीएम को फ्लैश करते हुए यह सिग्नल देता है, और ईसीएम को यह डिसाइड नहीं कर पाता कि फ्यूल की मात्रा कब किस टाइम पर कम या ज़्यादा रखनी है। यह थ्रॉटल बॉडी की ही नहीं बल्कि इनटेक में लगा मैनिफोल्ड में कार्बन के आने की वजह से भी यह प्रॉब्लम आता है। और ये प्रॉब्लम आता है तो इसका एक कोड जनरेट होता है, P0121 का कोड जनरेट होता है। बॉडी में कार्बन ज़्यादा हो जाता है तब ये कोड क्रिएट होता है, और रफ आइडियल एंड स्लो आरपीएम कार्बन का जमा हो जाना यही कारण है। बॉडी में कार्बन जमा होने का यही कारण है। चैनल पर नए हो तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू।